जय हिंद दोस्तों, आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू रेड गियर के मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड का, जो कि है रेड गियर का शैडो एम्यूलेट। तो देख लेते हैं पीछे की तरफ बॉक्स पे क्या है। मैकेनिकल कीबोर्ड विद डबल इंजेक्शन की कैप्स एंड रेनबो एलईडी इल्यूमिनेशन। ये कुछ की पॉइंटर्स हैं। ergonomic एंड ड्यूरेबल डिजाइन है। टैक्टाइल की स्विचेस विद क्विक रेस्पॉन्स एंड रिड्यूस क्लिकिंग नॉइज। रेनबो एलईडी इल्यूमिनेशन, ब्लैक एबीएस बॉटम कवर, 104 कीज मैकेनिकल कीबोर्ड, 26 एंटी गोस्टिंग कीज हैं इसमें। यूएसबी पावर्ड है, पीवीसी केबल है 1.5 मीटर की, ये सब। एंड प्राइस जो बॉक्स पे है वो अराउंड है 2999। इसको मैंने लिया था अराउंड 1900 का। ये 2000 का अराउंड नॉर्मली आता है। अभी सेल चल रही है दिवाली की, तो उसमें ये अराउंड 1600 का मिल रहा है, 1599 का। तो बिना बकवास किए कर लेते हैं इसको ओपन। इन बॉक्स में हमें मिलता है हमारा कीबोर्ड, देखिए मैनुअल है। फंक्शन कीज का क्या यूज है, आपको फंक्शन की से आप कैसे एलईडीज की अपनी मोड्स चेंज कर सकते हो। 8 मोड्स हैं एलईडीज के। बॉक्स में हमें एक मिलता है स्टिकर। दोनों को रखते हैं साइड में, निकालते हैं अपना कीबोर्ड। तो पहले देखते हैं केबल ब्रेडेड नहीं है, बट कोई बात नहीं, क्योंकि कीबोर्ड हम इतना मूव नहीं करते हैं अपना, तो अगर ब्रेडेड नहीं भी है तो कोई इशू नहीं है। एंड केबल अच्छी है, अच्छी क्वालिटी की है, अच्छी है, मोटी है, जाड़ी है एकदम। केबल कोई इशू नहीं है, 1.5 मीटर की है, अच्छी लेंथ है। की साउंड है ये, आपको मैं थोड़ा पास से सुना देता हूँ। तो इसमें यूज किया गया है ऑरेंज स्विचेस हैं इसमें, लाइक चेरी एमएक्स की ये कॉपी है, चेरी एमएक्स ब्लू की। तो देख लेते हैं कीबोर्ड के पीछे पहले। तो ये आपके कीबोर्ड के स्टैंड्स हैं। ये जो हाइट एडजस्टमेंट की स्टैंड है, अच्छे हैं, स्टर्डी हैं, अच्छी हाइट देंगे। एंड ये जो है आपकी की निकालने के लिए टूल दिया है इन्होंने। जैसे अगर आपको कोई आपको कोई की अपनी चेंज करनी हो तो आप निकाल सकते हो इससे, क्लीन करनी हो या कुछ आपको ज़रूरत हो। तो ये है हमारा कीबोर्ड, स्टर्डी है। ये आपको प्लास्टिक ऊपर से बॉक्स पे भी दिया है, ये प्लास्टिक है। और इन्वर्टर में ये मेटल का आता है। हालांकि इस प्राइस पॉइंट पे लाइक 1600 में आपको ये बहुत अच्छी क्वालिटी दे रहा है, स्टर्डी फील हो रहा है। लाइक कई लोग जबरदस्ती ऐसा आपको पुश करके दबाएं, देखो ये लाइक थोड़ा सा बेंड हो रहा है कीबोर्ड। आप उतना जोर से प्रेस करते नहीं कीबोर्ड। अगर आप उतना जोर से प्रेस कर रहे हो तो आपके 2 दिन भी नहीं चलने वाले हैं कीबोर्ड। तो आप नॉर्मल जो प्रेस करते हो ये होता है आपका, उसमें थोड़ा ज़्यादा भी प्रेशर डालते हो तो आप ऐसा बेंड नहीं है। अच्छा है, स्टर्डी कीबोर्ड है। कीबोर्ड को 10 आउट ऑफ 10 प्राइस पॉइंट पे तो आराम से इसको 1 नंबर एक्स्ट्रा ही मिलना चाहिए, 11 आउट ऑफ 10। एंड आप कंट्रोल कर सकते हो फंक्शन कीज से एंड एरो कीज से, अप डाउन से इसकी ब्राइटनेस। लाइक ये फुल ब्राइटनेस है, ये मीडियम, ये ऑफ, ये फुल है। अगर इसके ऊपर प्रेस करते हैं तो अपने आप ये रीडिंग मोड में चला जाता है। एंड जो इसका जो मोड चेंज करने के लिए है आरजीबी इफेक्ट का, वो है फंक्शन प्लस स्लीप बटन आप दबाओगे तो मोड चेंज होंगे लाइटनिंग के, देख सकते हो ये साथ। दिवाली की लाइट लग रही है। ये डिफरेंट मोड्स हैं, 8 तरह के मोड है इसमें, और मेरे पसंद तो यही है, लाइक ऑल ऑन। एंड अब हम बात कर लेते हैं किन लोगों को ये कीबोर्ड लेना चाहिए, किन लोगों को नहीं लेना चाहिए।
तो पहले बात करेंगे उनकी जिनको ये कीबोर्ड नहीं लेना चाहिए। तो वो लोग जिन्हें लगता है कि अगर वो मैकेनिकल कीबोर्ड ले लेते हैं तो अचानक से उनका गेम प्ले बेटर हो जाएगा, उनकी केडी डबल हो जाएगी या भगवान बन जाएंगे वो अपने गेम में। ऐसा नहीं है, इससे बेटर होगा आप पैसे आप लगाएं एक ढंग के माउस में, तो शायद आपको कुछ इम्प्रूवमेंट दिखे। गेमिंग कीबोर्ड से या मैकेनिकल कीबोर्ड से आपको इतना कोई इम्प्रूवमेंट नहीं दिखने वाला है। एंड सेकेंड, उन लोगों को मैं रिकमेंड नहीं करता ये कीबोर्ड लेना जो लोग एसएससी या ऐसे किसी कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें उनका टाइपिंग टेस्ट होना है। एंड टाइपिंग टेस्ट में हुआ क्या कि आपको जिस इंस्टीट्यूशन में टेस्ट होगा आपका, उसमें आपको दिए जाएंगे मेम्ब्रेन कीबोर्ड। तो अगर आप प्रैक्टिस करके वो मैकेनिकल पे एंड आपको मेम्ब्रेन मिलेगा तो इशू होगा ही। तो मैं सजेस्ट करूँगा आप कई सारे तरह के ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड लो एंड उस पर प्रैक्टिस करो। एंड एक बार आपको कंपटीशन निकल जाता है, आपकी जॉब लग जाती है, उसके बाद आपको जितने भी यूज़ करने हैं मैकेनिकल आप कर सकते हो। एंड एक और चीज़ मैं जो देखता हूँ बहुत ही ज़्यादा यूट्यूब पे बकवास फैलाई जाती है, लाइक ऐसे जो एस्पिरेंट्स हैं एसएससी या ऐसे किसी एग्जाम के, कि हार्ड कीबोर्ड एंड सॉफ्ट कीबोर्ड जैसी भी कोई चीज़ होती है, और वो बताते भी हैं कि इस ब्रांड का ये वाला कीबोर्ड लो, ये हार्ड है, इस पर प्रैक्टिस करो, ये वो। जो यूट्यूब पे नॉलेज है वो तो अच्छी है काफ़ी, बट उसमें एक ये चीज़ है जो वो लाइक पता नहीं क्या अपने आप को लाइक नॉलेज का गुरु दिखाने के लिए या किसी रीज़न का बोलते हैं। बट एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो भी अगर आपका कोई फ्रेंड है जो एसएससी की या ऐसी कोई तैयारी करा तो उनको भी बता देना कि हार्ड कीबोर्ड जैसी एंड सॉफ्ट कीबोर्ड जैसी कोई चीज़ नहीं होती। कि मेम्ब्रेन आप कीबोर्ड बना रही कंपनी कोई की जो ऐसा सोच के बना रही कि हम हार्ड बनाएंगे, स्विचेस की कीज आप प्रेस करेंगे तो वो हार्ड होंगी, ऐसा कुछ नहीं है। वो ट्राई करते हैं कि जो भी प्राइस पॉइंट पे वो दे रहे हैं अपना प्रोडक्ट, उस पर सॉफ्ट से सॉफ्ट दें आपको, ताकि उनका प्रोडक्ट बिके। तो हार्ड तो कोई कंपनी नहीं बनाती। होता क्या है कि लाइक ओवर टाइम 4-6 महीने आपने यूज़ किया तो धीरे धीरे आपके जो प्रेसेस है उससे रिस्पॉन्ड करना कीबोर्ड थोड़ा बंद कर देता है 6 महीने 8 महीने बाद। तो वो इशू हो सकता है, या फिर आपने बहुत दिन से ऐसे ही अपना कीबोर्ड छोड़ दिया एंड धूल मिट्टी जम गई उस पर, तो उस लिए भी थोड़ा लाइक रिस्पॉन्स उतना अच्छा नहीं रहता कीबोर्ड का। तो हार्ड एंड सॉफ्टवेयर ऐसी कोई चीज़ नहीं होती है। आप 4-5-6 तरीके के कीबोर्ड लो, उस पर प्रैक्टिस करो। चिकलेट पे भी करो, आजकल तो चिकलेट भी कई इंस्टीट्यूशंस में ऐसे जो वहाँ पे टेस्ट होते हैं वहाँ पे यूज़ करने लगे हैं। तो आप चिकलेट भी यूज़ करो, 4-5 तरीके के कीबोर्ड लो। आप अभी मैकेनिकल मत लो, एक बार आपका जब जॉब सेट हो जाता है उसके बाद आपको जितने मैकेनिकल खरीदने हैं उतने मैकेनिकल कीबोर्ड खरीदो आप। तो अब हम बात करेंगे उनकी जिनको ये कीबोर्ड लेना चाहिए। तो वो लोग जिन्हें ये कीबोर्ड लेना चाहिए उनमें से पहले वो आते हैं जो मैकेनिकल कीबोर्ड लेने का सोच रहे थे एंड फर्स्ट टाइम बायर होंगे मैकेनिकल कीबोर्ड के। अभी तक वो मतलब यूज़ कर रहे थे आपके नॉर्मल मेम्ब्रेन कीबोर्ड, तो वो ये बाय कर सकते हैं। एंड वो लोग जो बाय करना चाहते हैं हाफ मैकेनिकल, जिनका बजट नहीं है इतना, तो हाफ मैकेनिकल तो आप मत लेना। हाफ मैकेनिकल मतलब जो होते मेम्ब्रेन ही है बट उनकी डिज़ाइन ऐसी की जाती है कि वो लगे मैकेनिकल, तो वो बाय मत करो। थोड़े पैसे और डॉलर लाइक 400-500 रुपये, वो भी अराउंड 1000-1200 के ही आएंगे या 900 से 1200 के बीच में आएंगे जो सेमी मैकेनिकल आते हैं। तो उसकी जगह ये खरीदो, वो सबसे बकवास है। उससे बेटर होगा सेमी मैकेनिकल खरीदने से अच्छा होगा आप 250-300 का कोई अभी नॉर्मल मेम्ब्रेन ले लो, उसके बाद थोड़े पैसे जुटाओ और ये ले लो। तो उनके लिए ये है। एंड बाकी गेमर्स के तो यूज़ का है ही है। इसमें आपका रेस्पॉन्सिव ये थोड़ा ज़्यादा होता है, थोड़ा सा लाइक स्लाइटली कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड का अंतर मिलेगा आपको। ये मेम्ब्रेन से ज़्यादा रेस्पॉन्सिव हुआ, लाइक आप बटन प्रेस करते हो एंड उसी समय पे आपका जो एक्शन होता है ऑन स्क्रीन, उसकी बात करूँ मैं। एंड अगर बाकी जो दूसरे बंदे जो टाइप बहुत ज़्यादा करते हैं, तो अगर वो इस पर टाइप करेंगे तो उनका तो पहले जो जॉइंट इशू है जैसे फिंगर्स का पेन वेन का, तो वो उनका ख़त्म हो जाएगा। रीज़न, जब आप मेम्ब्रेन कीबोर्ड अगर यूज़ करते हो, आप की प्रेस करते हो तो आपको पूरी दबानी पड़ती है, इतनी ये पूरी आप दबाते हो। और जब आप मैकेनिकल में करते हो तो जहाँ पे आपको साउंड आता है वहाँ पे आपकी की रजिस्टर हो जाती है, तो आपको पूरा प्रेस नहीं करना है। देखिए जैसे इतना, तो अगर आप इस पर टाइपिंग करते हो तो आपको पूरा एक तो वो नहीं करना, प्रेस नहीं करना है पूरा, तो आपकी टाइपिंग फास्ट होती है। पहले तो आपकी टाइपिंग फास्ट हुई इससे, क्योंकि आप पूरा बटन प्रेस नहीं कर रहे हो। दूसरा, आपके जॉइंट्स पे उतना असर नहीं पड़ता, क्योंकि जब नीचे जाके ऐसा आप पुश करते हो बटन ऐसा, एंड ये पूरा नीचे जाके ना
लाइक जो प्रेशर बाद में आपके पूरा प्रेस होने पे बाद में पड़ता है आपके फिंगर्स पे, वो नहीं पड़ता जॉइंट्स पे आपके प्रेशर। तो आपके लाइक फिंगर्स के जॉइंट्स भी सही रहते हैं। एंड ये बात होगी गेमिंग की। एंड टाइपिंग की, ये टाइपिंग के लिए बेस्ट है, तो आप ये ले सकते हो। एंड जो टाइपिंग सीखना चाह रहे हैं, टच टाइपिंग सीखने वाले हैं, वो अगर इस पर टाइप करना शुरू करेंगे तो वो ज़्यादा जल्दी सीखेंगे। काइंड ऑफ कैसे, रीज़न फिर वही है कि आपको पूरा मेम्ब्रेन प्रेस करना पड़ता है, इसमें लाइक थोड़े पे हो जाता है, तो सही तरीका सीखेंगे टच टाइपिंग का। तो अगर आप टच टाइपिंग नहीं सीखने वाले हो एंड आप ऐसे ही खेलने वाले हो इस पर गेम, तो मेरे ख्याल से आपके लिए बेटर नहीं रहेगा। रीज़न क्या है कि आप मेम्ब्रेन पे जैसे पूरा पुश करते हो, ऐसे ऐसे करके पुश करोगे इसको, तो इसकी भी कीज खराब होती ही हैं। एंड जो इसका ट्रू पावर है या जो इसका बेनिफिट है, अगर आप इसको लाइक टच टाइपिंग में अगर पूरा प्रेस कर रहे हो तो आप पूरा इसका बेनिफिट नहीं ले रहे हो फिर। तो अगर आप टच टाइपिंग नहीं सीखने वाले हो कभी या करने ही नहीं वाले हो, तो बेटर होगा आप मेम्ब्रेन के साथ ही रहो, क्योंकि अगर आप नहीं करते हो ना इसको, अगर आप मेम्ब्रेन की तरह ट्रीट करोगे ना तो ये भी खराब हो ही जाएगा। तो ये हो गया गेमर्स के लिए एंड टाइपिस्ट के लिए। एंड जो भी लाइक मैकेनिकल कीबोर्ड को ट्राई करना चाहता है, ये है उनके लिए। तो अभी जाए एंड बाय कर ले। रीज़न क्या है, इतनी चीप प्राइस पे इतनी अच्छी ब्रांड का आपको कीबोर्ड नहीं मिलेगा। मैं रेड गियर का फ़ैन हूँ तब से, लाइक मैं छोटा बच्चा था तब ये PSP की एक्सेसरीज बनाते थे। एंड तब से इकलौती यही कंपनी है जो इनका विज़न था गेम्स को लेकर या गेमर्स को लेकर के उससे जुड़ी हुई। लाइक ये साइड ट्रैक नहीं हुए कि अब ये भी बना लेते लाइक बाकी कंपनियां भी आई थी, तो ये ऐसा नहीं, वो भी लाइक साइड ट्रैक हो गई, वो कुछ भी बनाने लगी हैं। ये गेम से रिलेटेड चीज़ें ही बनाते हैं एंड वही चीज़ बनाते हैं जो उनको लगता है या एक्चुअल में गेमर्स की जो नीड है वो बनाते हैं। ऐसे ब्रांड का इतना अच्छा कीबोर्ड आपको इस प्राइस पे मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं मिलना है। अगर आप बाय करने वाले थे फ्यूचर में या कभी मैकेनिकल कीबोर्ड का सोच रहे थे आप, तो अभी वो सही समय आप बाय कर सकते हैं। प्राइस है इसकी 1599 अमेजन और फ्लिपकार्ट पे, जो कि बेस्ट प्राइस है कीबोर्ड की। और भी एक कंपनी है, एक दो कंपनी जिसके इस प्राइस रेंज में आते हैं, बट उनसे बेटर मैं इसी ब्रांड को समझता हूँ मैकेनिकल कीबोर्ड के लिए या किसी भी चीज़ के लिए, हेडफोन हो कि कुछ भी हो। पहला मेरा गो टू ब्रांड जो है किसी भी प्रोडक्ट के लिए गेमिंग रिलेटेड वो है रेड गियर। तो अगर आप बाय करना चाहते हैं तो अभी जाएं बाय करें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे होम, स्टे सेफ एंड स्टे पॉजिटिव। बाय।